Good morning, my dear students. Welcome back. How are you? I hope you are fine at your place. So let's start today's studies. Class UKG, subject English, chapter number 6, lecture number 3. और टॉपिक है हमारा साउंड ऑफ यू. साउंड ऑफ यू हमने प्रीवियस लेक्चर में यू साउंड पढ़ा था. पहले हम उसको रिवाइज करेंगे, उसके बाद हम नया वर्क करेंगे. ये आपने अपना प्रीवियस लेक्चर ओपन कर लिया. चलिए नाउ रिवाइज इट. बी यू जी बग. बी यू जी बग. एम यू जी मग. एम यू जी मग. जे यू जी जग. जे यू जी जग. एच यू जी हग. एच यू जी हग. तो ये तो हमने अपना प्रीवियस लेक्चर रिवाइज कर लिया. चलिए आज हम न्यू वर्क करेंगे. तो नाउ ओपन योर न्यू पेज. ये आपने अपना न्यू पेज ओपन कर लिया. चलिए नाउ स्टार्ट योर वर्क. फर्स्ट स्टैंडिंग लाइन, देन कर्व. डी ए टी ई, डेट. ओके, डैश. सी डॉट डब्ल्यू. कर लिया आपने. अब आप पे यहाँ पे लिखेंगे डे. डी ए वाई, डे. ओके, अब हम कौन सा साउंड कर रहे हैं? यू साउंड. तो आप पहले यहाँ पे लिख लेंगे हम एस ओ यू एन डी, साउंड. ओ एफ ऑफ यू, साउंड ऑफ यू. साउंड ऑफ यू. आगे आप लिखेंगे. चलिए एच यू टी हट. एच यू टी हट. एच यू टी हट. हट मीन्स झोपड़ी. एन यू टी नट. एन यू टी नट. बेटा अखरोट, मूंगफली वगैरह इनको हम नट्स बोलते हैं, ड्राई फ्रूट्स को. एन यू टी नट. सी यू टी कट. सी यू टी कट. कट मीन्स काटना, किसी चीज की कटिंग करना. कट. ओके. बी यू टी बट. बट मीन्स लेकिन. सी यू टी कट. बी यू टी बट. एच यू टी हट. एन यू टी नट. सी यू टी कट. बी यू टी बट. ओके, नेक्स्ट लिखेंगे बी. बेटा अपनी राइटिंग पे जरूर ध्यान देना. बी यू एन बन. बी यू एन बन. बन बेटा जो बर्गर वगैरह आप खाते हो, जो उसमें ऊपर लगे होते हैं उनको बन बोलते हैं. बी यू एन बन. एस यू एन सन. एस यू एन सन. सन आपने देखा है रोज निकलता है, सूर्य को बोलते हैं. आर
U N, run, R U N, run. N U N, none. N U N, none. N U N, none. Next, C, यहाँ लिखेंगे आप C U B, कब, C U B, कब. T U B, tub, T U B, tub. अब यहाँ लिखेंगे आप H डॉट W डैश रीराइट WRITE rewrite the C dot W. कितनी बार करना है आपको? 2 times. टू टाइम्स करना है आपको. एक बार हम ये सारे वर्ड HUT हट, NUT नट, CUT कट, BUT बट, BUN बन, SUN सन, RUN रन, NUN नन, CUB कब, TUB टब. तो ये तो हमने इसमें रिवाइज कर लिया बुक्स में. अब हम अपनी बुक्स में रिवाइज करेंगे विद पिक्चर. ये देखिए किसकी पिक्चर है? कब की. CUB कब. कब क्या होता है? लायन का बेबी होता है. और ये किसकी पिक्चर है? टब. TUB टब. अभी आपको बुक्स में लिखवाया ना BUN बन, SUN सन, NUN नन, RUN रन. रन मीन्स दौड़ना. HUT हट, NUT नट, CUT कट. ये मैम ने आपको पिक्चर्स के साथ भी रीडिंग करवा दी बेटा. ये आपकी बुक्स में ही है सारी पिक्चर्स. आपको रीडिंग करनी है. और अब आपको बुक्स में पेज नंबर करना है. पेज नंबर 7171 में ये करना है आपको. और ऐसे ही सुंदर सुंदर लिखना है. BUG बग, MUG मग, JUG जग, HUG हग. तो आपको पेज नंबर 7171 करना है. उसके नीचे भी बेटा आपको स्टिकर्स पेस्ट करने हैं. जो नेम्स दिए हुए हैं बॉक्सेस में उनके स्टिकर्स पेस्ट करने हैं पिक्चर्स के. लास्ट में बुक्स में दिए हुए हैं. सब्सक्राइब दिस चैनल इफ यू लाइक माई वीडियो. दैट इज इट दिस लेक्चर. गुड बाय.